इब्ने हसन काज शहाना लिबास है। अब मैं चला इतरत अतहार अलविदा, ऐ बिन्त अमलम की गिरफ्तार अलविदा। यारे अलविदा, घेरे हुए है आजफा कार अलविदा। इस वक्त सर जो हम न कटा ए तो क्या करे, जहरा ओ मुस्तफा अली को खफा करे। इब्ने हसन काज शहाना लिबास है। सलवात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आवाज़ बुलंद तर सलवात। ना पूछ मेरा हुसैन क्या है, ना पूछ मेरा हुसैन क्या है। हुसैन दिल है, हुसैन जहाँ है। ना पूछ मेरा हुसैन क्या है। वो बोली ज़ैनब ऐ मेरे भाई, वो बोली ज़ैनब ऐ मेरे भाई। अब मेरा अकबर जवां है, ना पूछ मेरा हुसैन क्या है। हुसैन दिल है, हुसैन जहाँ है। ना पूछ मेरा हुसैन क्या है। वो बोली ज़ैनब रो के बोली, मेरे सर से लहू रवा है। वो मेरे सर से लहू रवा है। ना पूछ मेरा हुसैन क्या है, ना पूछ मेरा हुसैन क्या है। वो बोली फिजा रो के हाय, वो बोली फिजा रो के हाय। पास मेरा गाजी कहाँ है, पास मेरा गाजी कहाँ है। ना पूछ मेरा हुसैन क्या है, ना पूछ मेरा हुसैन क्या है। उठा रहा है जो लाश अकबर, उठा रहा है जो लाश अकबर। हुसैन पूरा नहीं जवां है, हुसैन पूरा नहीं जवां है। वो देख के कासिम को बोले,
लाल मेरा तू जवां है, ऐ लाल मेरा तू जवां है, न पूछ मेरा हुसैन क्या है, न पूछ मेरा हुसैन क्या है। सल्लल्लाहु अकबर मोहम्मद वाले मोहम्मद। बर हबीबे खुदा खत में अम्बिया सलवा فقط قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المبين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا استجيبوا لله وللرسول اذا دعاكم لما يحييكم صلوات بر محمد وعلى محمد आवाज जरा भारी भारी लग रहे हैं। हां मुन भाई ज़रा बराए मेहरबानी हम लोग सलवात पढ़ते पढ़ते आप जरा आवाज़ को जरा सही कर दीजिए तो रोज़ाना कह के जाता हूँ कि ज़रा माइक को सही रखिएगा ठीक पहले से जरा चीज चू कर लीजिएगा अजान उजान दे के जोर का वक्त था अजान बहुत वक्त हो गया है। मुख्तसर अल्फाजों में चंद जुमलात ऐजान गिरामी अल्हम्दुलिल्लाह चंद अयाम से जब से अयाम अज़हर शुरू तब से आप हजरात यहाँ पे मुसलसल आ रहे हैं और आयत करीमा वफी हिदाया आपके हवाला है सूरह मुबारक अनफाल की 24 नंबर आयत करीमा जहाँ अल्लाह ये इरशाद कर रहा है
کہ یا ایھا الذین آمنوا اے صاحبان ایمان استجیبوا للہ وللرسول اللہ اور اللہ کے رسول پہ کہنے پر فوراً لبیک کہہ دو, یعنی یہ اپنا وجود کا اعلان کر دو کہ ہر حالت میں آمادہ ہے اور حاضر ہے. فائدہ کیا ہے؟ لما یوحیکم, فائدہ یہ ہے کہ تمہیں حیات دی جائے, تمہیں زندگی دی جائے. عزیزان گرامی, تو زندگی اس چیز پہ چھپی ہوئی ہے کہ جب انسان فرمان الہی کو اپنا لے, اللہ کی بات کو اپنا لے, رسول کے بات کو اپنا لے, یہ دو چیز وہ چیز ہے جو انسان کو حیات بخشتا ہے. ٹھیک ہے, یہاں تک آپ نے لے لیا ہے عزیزان گرامی, تو ہم پر یہ فرض بنتا ہے کہ جیسا ہی اللہ جو کہے بغیر سوال کیے ہوئے فوراً ہم کہہ دیں ہاں پالنے والے ہم حاضر ہیں. سوال اگر کیا تو پھر ذات الہی پہ ہم نے شک کیا تو ہم مومن نہیں کہلائیں گے. یہ ہے رسول نے اگر کوئی چیز بولا, دیکھیے یہ آیت ایک الگ ایک آیت ہے, رسول نے اگر کچھ بولا فوراً بغیر سوال کیے ہوئے ہاں یا رسول اللہ ہم آپ کے بات پر اٹل ہے, ہم آپ کی بات پر ایمان لاتے ہیں, ٹھیک ہے, ایسے ہی آیت کریمہ اطاعت کی آیت کریمہ ہے, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا رسول و اولی الامر منکم, انسان اللہ کی اطاعت کرو, اللہ کی رسول کی اطاعت کرو اور صاحبان امر کی اطاعت کرو. تو عزیزان گرامی, جب ہم نے اللہ کی بات کو مان لیا ہے تو یہ ہدیہ کے طور پر اللہ ہمیں یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے تمہیں حیات دینا ہے, زندگی دینا ہے. تو یہ حیات کا نام کیا ہے؟ یہ چیز ہم نے آپ کے سامنے ذکر کیا تھا, یہ حیات کا نام کیا ہے؟ یہ حیات کے نام ہے زندگی, اور زندگی کا نام ہے علی ابن ابی طالب. تو خلاصہ بحث یہ ہو گیا کہ رسول جو کہے وہ لے لو, ما آتاکم الرسول فخذوہ, رسول جو تمہیں دے وہ لے لو. تو رسول نے ہمیں کچھ دیا جو ہمیں لینا ہے, یا آپ اتنا دن جو ہے سنتے ہوئے آئے ہیں, رسول نے ہمیں کیا دیا؟ آپ بولیے, اتنے دن تو سنے ہیں, ہاں ڈر رہے کیوں؟ قرآن دیا, اہل البیت دیا, کبھی الگ الگ پہچان دیا, ٹھیک ہے, وہ اپنا آنا وہ اپنا کن کون ہے پہچان لو, حسن حسین ہے, نشانہ کو ہمیں دیا ہے کون ہے پہچان لو, خاتون جنت ہے, ٹھیک ہے پہچان لو, نفس پیغمبر کون ہے, ہاں جسے نفس اللہ کہا جاتا ہے, نفس پیغمبر کون ہے اسے پہچان لو, اسے ہم نے تمہیں دیا ہے. وہ ذات علی ابن ابی طالب کا سوا کوئی نہیں ہے. غدیر خم کی میدان پر عزیزان گرامی, غدیر خم کے میدان پر ہمیں رسول نے کسی دیا ہے؟ دیکھیے, ما آتاکم الرسول تمہیں دے رہے ہیں, تم لے لو, ما آتاکم الرسول فاخذوہ, رسول نے ہمیں دیا, ہمیں لینا چاہیے. اب بات خلاصہ ہو گیا ہے, جس نے لیا رسول سے, توجہ رکھیے گا, اسی نے اپنا اعلان کا وجود کا اعلان کیا کہ یہ آیت کریمہ ہمارے لیے ہے, اس لیے کہ اس آیت کریمہ میں ولایت کا ذکر ہو رہا ہے. جب اللہ تمہیں کوئی چیز کے بارے میں بولے تو فوراً لبیک کہہ دو. تو اللہ نے بولا تھا, غدیر کے بارے میں پہنچایا تھا رسول نے, اب دونوں چیز کو ہمیں لینا ہے. اگر ہم نے نہیں لیا تو پھر ہم نے اللہ کو نہیں مانا, اللہ کے رسول کو نہ مانا. جب نہ اللہ کو مانا نہ اللہ کے رسول کو مانا تو آپ ہمیں بتائیے, ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے ہمیں زندگی ہے, ہم چل رہے ہیں پھر رہے ہیں, لیکن ایک مردہ کا طرح ہے. جیسا ہم نے آپ کے سامنے مثال دیا تھا کہ کچھ پتھر آپ کے لیے ٹھوکر بن جاتا ہے اور کچھ پتھر ولایت علی پر ایمان لا کے حجر اسود کا لقب لے کر خانہ کعبہ پہ نصب ہو جاتا ہے. کچھ پتھر نے ولایت کا ایمان لایا, رسالت کا ایمان لایا, توحید کا ایمان لایا, تو ہاتھوں کا نگینہ بھی بن جاتا ہے. صلوات بر محمد و آل محمد. یا
یہاں تک آپ آ گئے ہیں یہاں تک آپ آ گئے ہیں ایک نام اللہ نے ہمیں کیا تھا کہ دیکھو علی صرف نفس پیغمبر نہیں ہے حیات پیغمبر کا نام بھی جو ہے علی ہے زندگی کے نام بھی جو ہے علی ہے علی صرف ایک لقب نہیں ہے نفس اللہ بھی علی ہے روح اللہ بھی علی ہے توجہ رکھیے گا اور اگر کبھی مشکل پڑ جائے کبھی مشکل پڑ جائے اے انسان تو پھر تمہیں کسے یاد کرنا ہے توجہ رکھیے گا ہم یہ نہیں کہیں گے کہ آپ کو علی کو یاد کرنا ہے ہم یہ نہیں کہیں گے کہ آپ کو جو ہے علی کو یاد کرنا ہے ہم یہ دیکھیں گے سنت رسول کیا ہے رسول کیا کر رہے ہیں ہمیں تو پتہ نہیں تھا کہ ہمیں کیسا مدد مانگنا ہوگا توجہ رکھیے گا ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہم کیسے مدد مانگے لیکن جب ہم نے دیکھا کہ مدد کا طریقہ اللہ نے بتایا ہے جبرائیل جا رسول کو جا کر بتا رسول نے بولا ہے کہاں پہ بولا ہے خیبر کے میدان پہ کیا بولا تھا آپ بولتے ہیں یا علی مدد اللہ نے بولا تھا رسول کے زبان پر کیا بولا تھا ناد علی مظہر العجائب بولا تھا نا تجدو عون اللہ کا فی نوائب کل ہمن وغم من سین جلی بے عظمت کا یا اللہ ہو پہلے اللہ کو یاد کیا بے نبوت کا نبوت کا واسطہ ہے تو نبی کو یاد کیا نبی بھی حاضر ہے لیکن جب ہم نے توجہ رکھیے گا جب ہم نے اللہ کو یاد کیا ہے صرف ایک مرتبہ کہا ہے بے عظمت کا یا اللہ ہو بے عظمت کا یا اللہ ہو بہت توجہ رکھیے ایک مرتبہ کہا بے نبوت کا جب واسطہ دیا ہے تو ہم نے ایک ہی مرتبہ کہا ہے کہ یا محمد ہو اللہ ہی جانے یہ میرا کوئی پاکٹ کے بنا ہوا کوئی فیکٹری کا یہ جو ہے نادر علی نہیں ہے یہ آسمان عرش الہی سے نازل ہوا تھا جبرائیل نے اپنے سینوں میں چپتے ہوئے لے کر آئے تھے رسول کے زبان پر لا کر جاری کر دیا ہے کہ ہاں کبھی مشکل زمانہ ہوگا وہ بھی خیبر کا زمانہ ہوگا 39 دن سب جائے گا اسلام لڑکھڑائے گا فتح حاصل نہیں ہوگا تو فتح کا دوسرا نام توجہ رکھیے گا فتح کا دوسرا نام بے ولایت کا یا علی ہو یا علی ہو یا علی صلوات بر محمد و آل محمد اگر ہم سنت رسول پر عمل کر رہے ہیں توجہ رکھیے گا جانے اب اگر ہم سنت رسول پر عمل کر رہے ہیں چاہے پورا دنیا کے انسان ہم پر جو ہے انگلی اٹھاتے رہے ہم یہ کہیں گے یہ صرف رسول خدا نے اکیلا نہیں پڑھا تھا بلکہ اللہ نے پہلا پڑھا جبرائیل یہاں جا کے لے جا خیبر کے میدان پر اللہ جانے ہاں انسانوں کو شٹل کے ذریعے سے آسمان میں جانے کے لیے کتنا دن لگتا ہے فرمان الہی کون فیکون جا تو اسے شاید میں کہتا ہوں شاید کہ جا ختم نہیں ہوا تھا خیبر میں آ کر حاضر ہو گیا ہے توجہ رکھیے گا ہے نہیں ناد علی تو یہ اللہ کی آیت قدسی میں سے ایک چھپا ہوا خزانہ پوری کائنات کے لیے ایک اکسیر ہے اسے حاصل کرنا چاہیے اللہ نے کہہ دیا ہے کہ جب بھی کوئی مشکلات پہ آ جائے تو میں نے حلال مشکلات رکھ دیا ہے جب بھی تو پریشان میں آ جائے تو پھر ایک مرتبہ یا علی کہہ دے ہم نے تو تین مرتبہ کہا محمد و آل محمد بلندتر صلوات پڑھ دی جائے جانے کے آپ جس امام باڑہ پہ ہے اب جس امام باڑہ پہ ہے بہت قدیم امام باڑہ ہے میرے پوسٹ میں ابھی جو آپ کے سامنے تقریر کر یہ علم کو دیکھیے گا اب میری مجد علی مظہر العجائب تجدو عون اللہ کا فی نوائب کل ہم من وغم من سین جلی بے عظمت کا یا علی ہو بے عظمت کا یا اللہ ہو بے نبوت کا یا محمد ہو بے ولایت کا یا علی ہو یا علی ہو یا علی یہ اس امام باڑہ کی خاصیت ہے کہ ممبر رسول پر یہی دو چیز لگایا جاتا ہے پالان کا ممبر بھی تھا وہاں علم کہاں تھا وہاں علم کہا تھا دو ہاتھ اٹھا کر علی کو لیتے ہوئے یہی بتا دیا تھا کہ دیکھو میرا ہاتھ پہ ناد علی ہے یہ دو ہاتھ پہ من کنت مولا فہذا علی مولا لیا ہے آپ نے یہاں تک کل جو بحث ہم نے آپ کے سامنے چھوڑ کر گئے تھے ایک وعدہ کر کے گئے تھے
क्या वादा करके गए थे, तवज्जो कीजिएगा नसीब भाई, तवज्जो कीजिएगा, पूरे मजमा की तवज्जो मैं चाह रहा हूँ। एक वादा करके मैं गया था, क्या वादा करके गया था कि क्या बात है, ये क्या बात है, रसूल की पैदाइश की तारीख कितना है, 17 है, हाँ रसूल की पैदाइश की तारीख 17 है, खातून जन्नत की 20 है, ठीक है, हुसैन का 3 है, इमाम जमाना का 15 है, इमाम हसन का 15 है, ठीक है, ठीक, सिर्फ वाहिद, फिर इमाम सादिक का देखिएगा, रसूल के साथ आकर मिल गए, 17 है, ठीक। अब एक ही इमाम तन्हा है, वो है कौन, मौला अली, ये हम यहाँ से छोड़ के गए थे, बस बहुत, ये इमाम अली है, और उनकी विलादत का तारीख रजब में है, विलादत की तारीख फिर से बोलिएगा, विलादत की तारीख 13 है, मैंने यही सवाल कल आपके सामने पेश किया था, क्या बात, रसूल को 17 मिला, हुसैन को 3 मिला, इमाम जमाना को 15 मिला है, खातून जन्नत को 20 तारीख मिला है, ये 13 क्यों नहीं मिला, हमने आपके सामने सवाल किया था कि एक और बढ़ा देता 14 की तादाद हो जाता, एक और घटा देता तो 12 हो जाता, लेकिन 13 पे तो अल्लाह ने कुछ चीज छुपा के रखा है, है ना, 13 पे आपको ये जगाने के लिए मैं आपको कहा था कि मैं लिंच लेके आऊंगा, कि अल्लाह ने इस 13 के अंदर जो है क्या क्या चीज को जो है छुपा कर रखा था। फैजान गिरामी आप सलवात पढ़ लीजिए, अब तो चश्मा का सहारा लेना पड़ेगा, तो। और एक मरतबा सलवात पढ़ दीजिए, सुनिए 13 क्यों अली को दिया था, मैंने आपके सामने कहा था, आपको आपके सामने मैंने कहा था कि मसलन ये आप ले लीजिए, ये मैं इन्हें देना चाह रहे हैं कि भाई आप ये ले लीजिए, जब हम लेंगे तो हम इसको अगर हम उनसे दोस्ताना बात करेंगे तो हम ये कहेंगे ये 13 है, तवज्जो रखिएगा ये 13 है। अब अल्लाह ताला ने जो है 13 रजब में 13 देकर क्या 13 का शान बयान किया, बहुत तवज्जो कीजिएगा, 13 रजब में अली का तारीख विलादत 13 है, और 13 का एक माना है कि 13 है तुमर, ठीक है ना, बंगले बोलते हैं तुमर, जाके छुआते शॉप तुमर, फॉर यू इंग्लिश में जिसे कहा जाता है, यही लफ्ज 13 क्यों, 13 अली 13 रजब में पैदा हुए हैं, ये 13 के अंदर अल्लाह ने क्या छुपा कर रख दिया था, ये हमने वादा आपसे किया था, और वो सिलसिला वैसी है, और आपकी जहमत आज कम से कम यहाँ तक खत्म है। सुनिए, तखैलती तखैलाती है, जो कुछ जो है कायनात में है ये तो अहले बैत के लिए है, जो कुछ कायनात में है ये अहले बैत के लिए है, अगर ये ना होते तो अल्लाह ताला जो कुछ चीज़ को पैदा ही नहीं करता, अल्लाह ने पहला दिन ही फैसला कर दिया है कि ऐ मोहम्मद अगर आप ना होते तो कोई चीज़ को पैदा ही नहीं करता, फिर मोहम्मद की तरफ देख कर यही कहा था कि ऐ मोहम्मद अगर अली ना होते तो आपको पैदा ना करता, और अगर फातिमा ना होती तो आप दोनों को पैदा ना करता, तवज्जो रखिएगा, और फातिमा की शान जो है वो आयत 3 पर जाकर देख लीजिए क्या बोला था, अल्लाह ने समाअम मबनियतन वला अर्जन मध्यतन वला कमरम मुनीरन वला शमसम मजियतन वला फलके यदूर वला बहरे यजरी वला फुलके यसरी इल्ला फी मोहब्बते हाउलाइल खमसा, ठीक है ना, वो पंजतन की जब मारूफी कराना चाहा, जिसे पोलिचो कहते हैं मारूफी कराना चाहा, वहाँ क्या कहा था, तवज्जो रखिएगा, अगर फातिमा ना होती तो आप दोनों को पैदा ही नहीं करता, तो उस दिन यही कहा था कि हुम फातिमतो व अबू हा व बालू हा व बनू हा, सलवात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। अब सुनिए जाने गिरामी, एक दिन खुदा ने ये अली से कहा, एक दिन खुदा ने ये अली से कहा, तारीख जो रजब का 13 है, बहुत तवज्जो, 13, हाँ तारीख जो रजब का 13 है, काबा भी अब ये 13 है, अल्लाह ले ली 13 आए हैं, क्या बेहतर इनका है, काबा भी अब ये 13 है, ये लौह कलम भी 13 है, ये मौत और हयात का चक्कर भी, ये रोज और शब भी 13, बोलते जाइएगा कि 13 है, ये सोरा दो चांद का नूर, ये क्या नूर है मोहम्मद भी 13 है, नूर मोहम्मद भी 13 है, कैसा है, अना वालियों में नूर वाहिद, सलवात बर मोहम्मद वाली मोहम्मद, देते हुए जाइए, गौर कीजिएगा, तू तालिब है मेरी रहमत का, गौर कीजिएगा इस बात पर, तू तालिब है मेरी रहमत का, अबू तालिब आज से 13 है, तालिब आज से 13 है, मेरी काबा में मेराज हुई, मेरी काबा में मेराज हुई, दर में दर भी 13 है, अल्लाह
सुन रहे हैं नहीं नहीं सुन रहे, जाग के सुनिएगा। इतना सुना दिया, इतना सुना दिया, एक नारे हैदरी नहीं लगाया आपने। कुल तेरह का लाइन कह दे रहा, कोई तेरह लड़े, तेरह पे रजा पे तेरह लागे, अली को तेरह क्या क्या दे रहा है, कोई मामूली बात नहीं है। दीवान भी, दीवान में धर भी तेरा है, ये इल्म का शहर भी, ये इल्म का शहर भी तेरा है, और उस शहर का दर भी। इनका शहर भी तेरा है, और उस शहर का दर भी तेरा है। कायनात, कायनात की सारी खिलकत का, कायनात की सारी खिलकत का रोजी का जिम्मा, देखिए रोजी का जिम्मा तेरा है। वो जब मैंने पहले दिन कहा था, कंबर आया था, अली कहाँ है, झाड़ू दे रही थी खानतून जन्नत के घर के, झाड़ू दे रही थी सैन पर, अली कहाँ है, गौर कीजिएगा, अली कहाँ है, कंबर को क्या जवाब दिया था, क्या आसमान पर रिज्क बांट रहा है, सलवात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। कायनात की, कायनात की सारी खिलकत का रोजी का जिम्मा तेरा है। मैंने चांद पे लिखा, गौर कीजिएगा, अब तो नहीं हुआ ना, मैंने चांद पे लिखा नाम तेरा, अभी भी अली देखिएगा, चौधरी के चांद पे देखिएगा, मैंने चांद पे लिखा नाम तेरा। फिरोज मशाई कविता बने नहीं बेन, कविता बने नहीं बेन पूरा अली शाने, तेरो रहस्य एखने वर्णना करा हे। मैंने चांद पे लिखा नाम तेरा, जो देखे समझे तेरा है। तवज्जो रखिएगा, आदम ने तोबा की खातिर, आदम ने तोबा की खातिर जो नाम लिया था तेरा है। नूह ने डूबते हुए कश्ती में जो नाम पुकारा तेरा है। मूसा ने जो तूर पर देखा नूर, वो नूर जरा सा, वो नूर जरा सा तेरा है। सलवात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। बिदार होके सुनिए, अय्यूब की मुश्किल पे, अय्यूब की मुश्किल दूर हुई, अय्यूब की, अब नबियों के जिक्र कर रहे हैं, अय्यूब की मुश्किल दूर हुई जिस नाम के सदका तेरा है। अब शान देख लिया है आपने, तेरा रजब का मौजूदा अलग, दीवार का फटना अलग। कल एक शेर मैंने पढ़ा था पलटन में, कल शेर मैंने एक पलटन में पढ़ा था, हैरत में थी फातिमा, तवज्जो रखिएगा, आप महरूम ना रहे, हैरत में थी फातिमा तो आए किधर से आए, हैरत में थी तो फातिमा है तो किधर से आए, बोली दीवार काबा, बोली दीवार काबा, बोली दीवार काबा, बीवी इधर से आए। तवज्जो रखिएगा, गैरों के वास्ते है दर, गैरों के वास्ते है दर, दर से आए आप है अहलुल बैत चाहे जिधर से आए, है नहीं, आप अहलुल बैत है चाहे जिधर से आए, लेकिन उन्होंने जिधर पर कब्जा नहीं किया, जिधर पर कब्जा नहीं किया, चूंकि यहाँ पे हैदर था, हैदर है दर, तो हमें जो है एक नया दर बनाना था, दर बनाना था, दर बनाना था, उसी दर से नया दर बना। मुश्किल में नबियों को हमेशा मुश्किल में बस एक सहारा, बोलिए बस एक सहारा तेरा है। सरदार नबी ने भी मुश्किल में, सरदार नबी आखिर नबी, सरदार नबी ने भी मुश्किल में जो नाम पुकारा, जो नाम पुकारा तेरा है। क्या पुकारा था, ये दो अलम का हवाला दिया है, ना दे अलियन हाथ, जहरा के हाथ भी तेरा है, हसनैन का साथ भी तेरा है। ये ताज इमामत, गौर कीजिएगा गदीर, ये ताज इमामत तेरा है, ये ताज विलायत तेरा है, हिजरत का बिस्तर तेरा है, गदीर का मेंबर, गदीर का मेंबर। देखिए क्या राज रखा हुआ है तेरा में, आज मैंने आपके लिए पूरा तेरा का राज खोल दिया है, और हकीकत से खाली भी नहीं। सुनेगा जाने गिरामी, मेराज में रह जा,
13 है, जब मेराज पर गए थे रसूल से पूछा था अल्लाह ने आपसे किस जबान पर गुफ्तगू किया था, तो आपने यही कहा था खातिब बनी अल्लाह बिनोबत अली इब्न अबी तालिब, अली का जबान पे बात किया था। मेराज में लहजा 13 है, कुरान कसीदा 13 है, कुरान कसीदा 13 है। पूरा कुरान पढ़ना शुरू करूंगा तो 4 घंटा लग जाएगा आपकी मजलिस पर, इसलिए कि तब सब चीज छोड़ दीजिए, बिस्मिल्लाह का नुक्ता भी 13 है। सलावत पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। अब सुनिएगा इस शेर को, इस शेर को बहुत जबरदस्त अंदाज पे सुनिएगा। ये सब कुछ जो है 13 है। तू बंदा ही ऐसा मेरा है, तू बंदा ही ऐसा मेरा है। मैं कहूंगा या अली आप भी कुछ बोल दीजिए, तिन्ना फहरिस्त फजाइल का अल्लाह ने बोल दिया है। 13 के लफ्ज पे क्यों राज रखा है? इसलिए हकीम मुतलक है, बगैर कोई राज का हो ही नहीं सकता है। तवज्जो रखिएगा इस जाने। तो अल्लाह ने आखिरी लफ्ज पे क्या बयान किया है तखय्युरत में? ये सब कुछ जो भी है 13 है, तू बंदा ऐसा मेरा है। अब सुनिएगा इस जाने गिरामी, मौला कायनात जवाब दे रहे हैं, मौला कायनात की जवाब तखय्युरत है। मौला कायनात की जवाब ये है कि तारीख जो मेरी विलादत कब हुई मौला की? 13। तारीख जो मेरी 13 है जी, तारीख जो मेरी 13 है, ये भी तो करम 13 है। तारीख जो मेरी 13 है, ये भी तो करम 13 है। अल्लाह करम 13 है, सुनेगा अल्लाह करम 13 है, ये अली सदा से 13 है। जो कुछ भी हूँ मैं 13 आता, जो कुछ भी हूँ मैं 13 आता, मैं कुछ भी नहीं सब 13 है। सलावत पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो क्या जाने के नाम है, बहुत देर आपका हमने ले लिया है। आज सिर्फ हमने 13 के ऊपर आपको जो है जो जगाने के लिए बिदार करने के लिए बोला था, ये 13 है, सब कुछ 13 है। जो चीज हमने बयान नहीं किया अब वो बयान कर रहा हूं। इस्लाम भी आज से 13 है। गदी ना होता, अली ना होते, तो ये मनकुन तो मौला का कोई माना ना होता। मनकुन तो मौला का माना नहीं होता। जैसे मनकुन तो मौला बोल दिया गया, फौरन अल्लाह ने क्या कहा था कि रजीतुल इस्लाम दीना। आज के दिन मैं इस्लाम से राजी हो गया, और इस्लाम के बचाने वाला भी याली तो बेटा 13। ये मैं कह रहा हूँ, इस्लाम को बचाने वाला भी वो बेटा 13। पूरे के खानदान इस्लाम के लिए जो खून बहा वो 13। तवज्जो रखिएगा अरबाब आज़म, आज जो है हमें फुरसा देना है किसे? जनाबे इमाम हसन के अरबाब आज़म अय्यामे अज़ा के और अशरा के उला के चंद दिन बाकी हैं। कल और परसों से आप मजलिस सुनिएगा, फिर उसके बाद जो है आप जुलूस हो जैसा भी हो आशूर में आप जो है मशगूल हो जाइएगा, और फिर जनाब ज़हरा भी जो है ना असल इमाम बाड़ा पे चले जाएंगे जिसे करबला कहा जाता है। बस हम इतना कहेंगे कि बीबी सही से अगर हमने पूछा दे ना सका, बीबी अगर हमने सही से रो ना सका, तो आप हमें माफ कर दीजिएगा कि जिस अंदाज से आपके पोते ने आपकी फर्जन हुसैन पर 40 साल तक रोए थे और रोने के बाद यही कह रहे हैं कि ए मेरा बाबा हुसैन मुझे माफ कर देना, मैंने अभी तक आपके ऊपर सही से रो ना सका। सोने अरबाब आज़ा सही से रो ना सका, अपनी आवाजों को बुलंद कीजिए, अपने आवाजों को इतना बुलंद कीजिए कि जनाब सैयदा एक मरतबा करबला की रुख करे, बेटा आ कर देख यहाँ पे एक और करबला बन गया है। हार बाबे आज़ा रोने की
आवाज़ें बुलंद हो गई हैं, रोने की आवाज़ें बुलंद हो गई हैं। इमाम सज्जाद कहते हैं, इमाम सज्जाद कहते हैं कि ऐ आज़ादारो, ऐ आज़ादारो, चीख मार मार कर रोना, चीख मार मार कर रोना, इसलिए कि जब तू रोता है, जब तू रोता है तो हम अहल बैत की गम का मरहम बनता है, हम अहल बैत की गम का मरहम बनता है। ऐजान गिरामी, ऐ शैकी आज़ादारो, आज एक ऐसे लाल की, आज एक ऐसे लाल की मुसीबत पे हमें रोना है। अरबाब अज़ा जो बचपन में यतीम हो गया था, जिसका नाम क्या है, अरबाब अज़ा कासिम है, जिसका नाम कासिम है, जो बचपन में यतीम हो गया था, अल्लाह अल्लाह, ऐसा यतीम, ऐसा यतीम क्या देखा था। यतीमी तो बहुत इंसान ने देखा था, लेकिन ये नन्ना सा बच्चा ने क्या देखा था कि बाबा को जहर दिया गया, बाबा को जहर गया, 72 जिगर का टुकड़ा, 72 जिगर का टुकड़ा और तश पे आ गया था, तश पे आ गया था। फिर वो भी देखा कि बाबा का जनाजा जा रहा है, बाबा का जनाजा जा रहा है, ये यतीम है। अरबाब अज़ा सुने, इससे बढ़कर यतीम मुझे नजर नहीं आया है, ये यतीम है, बाबा का जनाजा जा रहा है, बाबा का जनाजा जा रहा है। क्या देखता है कि तीरों का बारिश हो रही है, अरबाब अज़ा तीरों की बारिश हो गई है। हाँ, मैं कहूंगा कि शायद कासिम ने उस दिन सोच लिया था कि बाबा, बाबा आपकी, आपकी लाश के ऊपर, आपकी लाश के ऊपर, आपके लाश के ऊपर अगर तीर बरसाया गया बाबा, तो मैं ये वादा कर रहा हूं कि मुझे जिंदा जिंदा सोने का अरबाब अज़ा रोइए रोइए, मुझे जिंदा जिंदा बाबा मेरा लाशा को पामाल कर दिया जाएगा। हुसैन आएंगे, हुसैन आएंगे, मेरा चचा आएंगे, मुझे ढूंढेंगे, लेकिन मेरा लाशा, हाँ अरबाब अज़ा बहुत तैयार हो गए हैं, मेरा लाशा, मेरा लाशा इतना पामाल हो जाएगा बाबा, सुने बाबा, मेरा लाशा इतना पामाल हो जाएगा, मेरा गोश्त कर्बला पे नजर नहीं आएगा, मेरा गोश्त कर्बला पे नजर नहीं आएगा। हाँ अरबाब अज़ा, इजाजत लेते हुए आए हैं, इजाजत लेते हुए हैं, आ गए सरजमीन कर्बला पे, आ गए सरजमीन कर्बला पे। मैं कहूंगा मुसलमानों, मुसलमानों, रसूल का नवासा का फर्जन है, अरे जरा रहम कर, रसूल की नवासे का फर्जन का अगर रहम नहीं करता है, अरे छोटा सा बच्चा है, जज़ाकुमुल्लाह खैरन जज़ा, छोटा सा बच्चा है, जज़ाकुमुल्लाह, बहुत बेहतरीन अंदाज पे रो रहे हैं। हाँ, छोटा सा बच्चा है, छोटा सा बच्चा है, अरे कितना साल का है, 13 साल का है, जरा रहम कर। नहीं अरबाब अज़ा, किसी ने रहम नहीं किया, किसी ने पत्थर से वार करना शुरू किया, किसी ने पत्थर से वार शुरू किया, किसी ने तलवारें लगाई है सोने अरबाब अज़ा, किसी ने नैजा मारना शुरू किया है। एक असकी आगे बढ़ता है सोने अरबाब अज़ा, सीना आपका हिल जाएगा, एक लाइन आगे बढ़ता है, गुर से इतने जोर से वार करता है सोने अरबाब अज़ा, इतने जोर से वार करता है, लगता है कहां सर पे, सर पे लगना था। एक मतबा कहते हैं चचा, ए मेरे चचा हुसैन, मेरे मदद को आइए, चचा जा रहे थे हुसैन, हुसैन जा रहे थे सोने अरबाब अज़ा, बहुत रो लिया है, बहुत गेरिया कर लिया है, हम इतना कहेंगे या इमाम हसन, या इमाम हसन, अरे बकी से अपने माँ को लेकर इस इमाम बारा पे आ जाइए और देखिए आज़ादारों कैसे आपके फर्जन की पुरसा दे रहे हैं। ऐ मौला हसन, ऐ मौला हसन, आप भी बहुत मजलूम है, आप भी बहुत मजलूम है, आज भी आपकी कब्र पर साया नहीं है। जज़ाकुमुल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह खैरन जज़ा। सोने अरबाब अज़ा, ये नन्ना सा बच्चा गिरना था सरजमीन कर्बला पे, वहां दुश्मनों ने क्या किया, कयामत खिज मसाए भाई, अरबाब अज़ा सुने, वहां दुश्मनों ने क्या किया, एक नहीं अरबाब अज़ा सुनिएगा, दो नहीं, तीन नहीं, 100 नहीं, 200 नहीं, सोने अरबाब अज़ा 1300 तारीख ने लिखा है, 1300 घोड़ा इस 13 साल का बच्चा को ऊपर दौड़ा दिया, 1300 घोड़ा इस बच्चे पर दौड़ा दिया, हर एक घोड़ों की टापों के सामने से जनाबे कासिम ये आवाज दे रहे थे, चचा मेरे मदद को आइए। हर बाब अज़ा, कासिम तकसीम हो चुके थे, कासिम तकसीम हो चुके थे, इमाम जमाना ने, इमाम जमाना ने ये कह दिया है, सलाम हो, सलाम हो आखिरी वक्त के इमाम का, उन लाशों पर जो दाएं के पसली बाएं, बाएं के पसली दाएं हो गए हैं। सोने अरबाब अज़ा, बस आखिरी जुमला मैं कह रहा हूं, आखिरी जुमला मैं कह रहा हूं, बहुत रोया है, बहुत पुरसा दिया, आखिरी जुमला, आखिरी जुमला, जैसे ही कासिम के पास पहुंचे हैं,
जैसे ही कासिम के पास पहुंचे हैं, बस ये सुनिएगा, ये सुनिएगा और बाबे आजा ऐसा सुनिए जैसा कि आप करबला में देख रहे हैं कि कासिम की लाश के करीब, कासिम की लाश के करीब पहुंच गए हैं। लेकिन सोने और बाबे आजा किस अंदाज पे पहुंचे हैं हुसैन, किस अंदाज पे पहुंचे हैं हुसैन, क्या देखा है कि सामने भी कासिम, सोने और बाबे आजा सामने भी कासिम। मैं कहूंगा मेरे मौला हुसैन, कासिम तो एक, सामने भी कासिम, दाएं भी कासिम, बाएं भी कासिम, पीछे भी कासिम। मौला कहेंगे क्या तूने नहीं सुना है कि कासिम का लाश अरे पामाल हो गया था, दाएं से मैं कासिम का गोश उठा रहा था, बाएं से मैं उठा रहा था, सामने से मैं उठा रहा था। और बाबे अदा न जाने मौला हुसैन ने कैसा जनाजा लाया था, और लाने के बाद आखिरी जुमला कह रहे हैं, आखिरी जुमला कह रहे हैं, और एक मरतबा अली अकबर के सामने लाकर रख दिया है, अली अकबर के सामने लाकर रख दिया है, हाथ रखा है, एक हाथ कासिम के ऊपर है, एक हाथ अली अकबर के ऊपर है, आसमान की तरफ निगाह किया, आखिरी जुमला है, एक जानिब अकबर, एक जानिब कासिम है, आसमान की तरफ हाथ बुलंद किया, बुलंद करने के बाद कहता है पालने वाले, तेरा हुसैन गरीब हो गया, हाय कासिमा, हाय मुसीबता, हाय मोहम्मदा। मेरे मौला आ गया, दस्त में
हसन पर वक्त कैसा
मरते हैं बच्चे जान से मरते हैं।
Thank you.